ग्रेवी बना रही हूँ। तो मैंने चना को अच्छा करके भिगा लिया 3-4 घंटा। तो बाद में बॉयल करके उसमें थोड़ा सा हरा मिर्ची और थोड़ा सा लहसुन देकर बॉयल कर लिया। फिर मैंने कढ़ाई में मस्टर्ड डाल दिया, जीरा छुप दिया, तेज़पत्ता मिर्ची छुप दे के मैंने एक पेस्ट बनाए थे, जैसे लहसुन प्याज थोड़ा सा अदरक और टमाटो का, वो मैंने पेस्ट डाल दिया। अभी नमक हल्दी थोड़ा सा मीठा दिया मैंने। अभी मैंने बॉयल किया काला चना का जो पानी था वो डाल दिए थे, उसमें थोड़ा दही मैश करके दे रही हूँ। अभी दे रही हूँ आलू बॉयल करके रखे थे, उसको अच्छे से करके मैश